मैं बहुत गरीब परिवार की थी, तो मेरे चाचा की लड़की ने मेरी शादी ठाकुर से करवा दी थी। मैं विदाई कराकर अपने ससुराल आ गई। जैसे ही घर के अंदर दाखिल हुई, वह बहुत अंधेरा था और घर के सारे खिड़कियां और दरवाजे बंद थे। जब मैंने अपने पति से पूछा कि ये खिड़की और दरवाजे बंद क्यों है, तो उन्होंने कहा कि ये मेरे घर की रीत है। जब नई बहू आती है तो कुछ दिनों तक घर के सारी खिड़कियां और दरवाजे बंद रहता है। मेरे पति 3 दिनों के लिए बाहर चले गए थे, तो एक कमरे से रोने की आवाज़ आती थी, लेकिन उस कमरे में ताला लगा था। जब मैंने उस ताले को खोला तो मेरे तो होश ही उड़ गए। मैं अपनी शादी के दिन तैयार हो रही थी, तभी मेरी माँ कमरे में आ गई और बोली, कितनी प्यारी लग रही है मेरी गुड़िया, किसी की नज़र ना लगे। हम तो यकीन ही नहीं हो रहा तुम्हारी शादी इतनी जल्दी हो रही है, और वो भी इतने बड़े घर में। मैंने माँ से बोला, माँ आप भी मेरे साथ चलो ना, यहाँ अकेले आप क्या करोगी। मेरी बात सुनकर माँ बोली, कैसी बातें कर रही हो तुम, एक माँ की शादी के बाद बेटी के घर कैसे रह सकती है। मैंने माँ से बोला, मुझे ये सब नहीं मालूम, अगर आप मेरे साथ नहीं जाएंगी तो मैं रूबी दीदी से कहकर शादी करने से मना कर दूंगी। तभी कमरे में रूबी दीदी आ गई और मेरी बातें सुनकर बोली, कैसी बातें कर रही हो तुम, अपने आप को खुशकिस्मत समझो जो तुम जैसे गरीब और बिन बाप की बेटी को ठाकुर जसवाल तुझे शादी कर रहे हैं। आज भी ऐसे बहुत से बाप हैं जो अपनी बेटी के लिए करोड़ों देने के लिए तैयार है, लेकिन फिर भी ठाकुर जसवाल सिर्फ तुमसे शादी करना चाहते हैं। मैं अपनी माँ के साथ अकेली रहती थी। मेरे पापा बचपन में ही गुजर चुके थे। मेरी माँ ने जैसे तैसे दूसरों के घरों में काम करके मेरी सारी परवरिश की थी। रूबी दीदी मेरी चाची की लड़की थी। रूबी दीदी मेरी शादी जसवाल के साथ करवा रही थी। मेरा कोई भाई नहीं था। मैं अपनी माँ की इकलौती बेटी थी, इसलिए मैं अपनी माँ को अपने साथ लेकर जाना चाहती थी। मेरी शादी ठाकुर जसवाल के साथ हो गई। तभी मेरी नज़र अपने पति पर पड़ी। मेरा पति रूबी दीदी से आंखों ही आंखों में कुछ इशारे कर रहे थे। मुझे लगा एक दूसरे को जानते हो सकता है कोई बात हो। मेरी विदाई के वक्त भी वो दोनों इशारे कर रहे थे। मैं अपनी माँ के गले लगकर बहुत रोई। माँ को यूँ अकेला छोड़कर नहीं जाना चाहती थी, लेकिन भरे मन से मुझे अपने ससुराल जाना पड़ा। रास्ते में मेरे पति मुझसे कहा, लो थोड़ा सा पानी पी लो। वैसे तुमको पता ही होगा, ये मेरी दूसरी शादी। आज से 2 साल पहले एक कार एक्सीडेंट में मेरी पत्नी और बच्चे की मौत हो गई। तब से मेरी ज़िंदगी बेरंग हो गई। मुझे उम्मीद है कि तुम मेरी ज़िंदगी में रंग भर दोगी। मैंने सिर्फ हाँ में जवाब दिया। थोड़ी देर के बाद मैं अपने ससुराल आ गई। वो बहुत ही पुरानी हवेली थी। लग रहा था जैसे बहुत दिनों से वहाँ कोई नहीं रहता हो। मेरे पति मुझे हवेली के अंदर लेकर गए। जैसे ही मेरे पति ने दरवाज़ा खोला, मेरे पैरों तले ज़मीन निकल गई, क्योंकि हवेली में बिल्कुल अंधेरा था, कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। मेरे पति ने वहाँ हल्की सी रोशनी की, तब मुझे थोड़ा सा दिखाई दिया। मैंने देखा कि हवेली के अंदर सारी खिड़की और दरवाजे बंद हैं। तभी मेरे पति बोले, ये खिड़की और दरवाजे इसलिए बंद है क्योंकि ये हमारे घर की रीत है। जब नई दुल्हन आती है तो उसे कुछ दिनों तक सबसे बुरी नज़रों से बचा कर रखा जाता है। तुम भी कुछ दिनों तक यही रहोगी। मेरे पति का कोई भी अपना नहीं था, सिर्फ उनके घर में एक चौकीदार था जो हवेली की देख रेख करता था। मेरे पति ने कहा, काफ़ी थक गई होगी तो चलो हम दोनों आराम कर लेते हैं। मुझे हवेली में बहुत डर लग रहा था। मैं अपने पति के साथ कमरे की तरफ जा ही रही थी कि तभी मुझे किसी की चीज़ की आवाज़ सुनाई दी। जैसे ही मैं पीछे मुड़ी, मेरी तो सांस ही अटक गई। यह आवाज़ एक कमरे के अंदर से आ रही थी, जिसमें बाहर से ताला लगा था। तभी मेरे पति मुझसे कहा, वाह क्या कर रही हो। मैंने लड़खड़ाते हुए जुबान से कहा, जी वो कमरे के अंदर से आवाज़ आ रही है। मेरे पति ने गुस्सा में मुझसे कहा, उस कमरे में मेरा अतीत है, जो नहीं खुले तो अच्छा है। ये कहकर मेरा पति हाथ पकड़कर कमरे में लेकर आ गई। आधी रात को मुझे पायल की आवाज़ सुनाई दे रही थी तो मेरी आँख खुल गई। एक तो हवेली सिर्फ नाम की रोशनी थी, जहाँ पर कुछ अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा था। मैं जैसे ही कमरे के बाहर निकली, मुझे लगा कोई औरत मेरे पीछे खड़ी है। जैसे ही मैं पीछे मुड़ी, वहाँ कोई भी नहीं था। मैं चलते चलते दरवाजे के पास आ गई, जिसमें ताला लगा था। मैंने देखा कि दरवाजे के पास एक बड़ी सी तस्वीर थी, जिसमें मेरे पति की पहली पत्नी और बच्चे की तस्वीर थी। मैं अभी तस्वीर को देख ही रही थी कि पीछे से मेरे कंधे पर किसी ने हाथ रख दिया। इतना जोर से चीखी। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो मेरे पति वहाँ पर खड़े थे।
मेरे पति ने मुझसे पूछा, तुम क्या कर रही हो? मैंने अपने पति से कुछ नहीं बताया और बोल दिया कि मुझे प्यास लगी थी तो पानी पीने के लिए बाहर आई थी। मेरे पति बोले, मुझे उठा दिया होता, खैर कोई बात नहीं, चलो कमरे में जाकर सो जाओ। मैं अपने कमरे में आकर सो गई। सुबह जब मेरी आँख खुली तो मेरे पति वहाँ नहीं थे। मुझे लगा शायद कमरे से बाहर होंगे। मैं कमरे के बाहर आई तो मेरे पति वहाँ भी नहीं थे और सारे दरवाजे बंद थे। तभी मुझे किसी की रोने की आवाज़ सुनाई दी। मुझे लगा मेरा वहम है तो मैंने उनसे ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। मैंने किचन में जाकर नाश्ता बनाने लगी। थोड़ी देर बाद मेरे पति वापस आ गए। मैंने उनसे पूछा, आप बिना बताए कहाँ चले गए? उन्होंने मेरी बातों का कोई जवाब नहीं दिया। फिर मैंने अपने पति से कहा कि मैं आपके लिए नाश्ता लगा देती हूँ। मेरी बात सुनकर पति बोले, मैं बाहर से नाश्ता करके आया हूँ और हाँ, मैं 3 दिनों के लिए कहीं बाहर जा रहा हूँ, तुम अपना ख्याल रखना। मैंने अपने पति से कहा, जी मुझे यूं ही हवेली में कैद रहना अच्छा नहीं लग रहा। मेरी बात सुनकर मेरे पति गुस्से में बोले, तो तुम क्या चाहती हो, मैं अपने घर के रीति रिवाजों को तोड़ दूँ? ये कहकर मेरे पति गुस्से में बाहर चले गए। मैं हवेली में अकेली थी। बाहर सिर्फ एक चौकीदार था। रात को मैं खाना खाने के बाद सो गई। रात को फिर मुझे पायल की आवाज़ सुनाई दे रही थी। मैं बहुत डर गई थी। डरते हुए मैं कमरे से बाहर आई तो उसी कमरे में किसी औरत के रोने की आवाज़ सुनाई दे रही थी। मैंने डर से हवेली का बाहर वाला दरवाज़ा खटखटाने लगी। तभी चौकीदार बाहर से दरवाज़ा खोलकर अंदर आया। यूँ मुझे डरा हुआ देखकर बोला, क्या हुआ मालकिन, आप इतने डरी हुई क्यों हैं? मैंने डरते हुए उसे कमरे की तरफ इशारा किया। चौकीदार ने लाइट जलाकर देखा तो वह कोई भी नहीं था, ना ही किसी औरत की रोने की आवाज़ आ रही थी। वो चौकीदार बोला, आप आराम से सो जाइए, मैं यही बाहर खड़ा हूँ, अगर कोई बात हो तो मुझे आवाज़ लगा देना। मैं डरते हुए अपने कमरे में आ गई। रात भर मैं डर के मारे सो नहीं पाई। आखिर उस कमरे में ऐसा क्या था जिसे मेरे पति का तीर जुड़ा था? सुबह जब मैं कमरे से बाहर निकली तो एक चाबी का गुच्छा वहाँ गिरा हुआ था। तब मुझे याद आया कि कल रात जब चौकीदार अंदर आया था तो शायद उसने ही गिरा दिया हो। ये चाबियाँ हवेली के सारे कमरे की थी। तब अचानक ही मुझे उस कमरे की याद आई। मैं चाबी उठाकर उस कमरे की तरफ जाने लगी कि आखिर उस कमरे में ऐसा क्या था। मैंने जैसे ही ताला खोला मेरे पैरों तले जमीन निकल गई। वो हवेली इतनी बड़ी थी कि वहाँ कई शादियाँ की जा सकती थी। मैं जैसे ही आगे बढ़ी वहाँ टेबल पर बैठी एक औरत सब्जियाँ काट रही थी। मैं दबे कदमों से आगे बढ़ती जा रही थी, लेकिन जैसे ही मैं थोड़ी और आगे गई तो एक आदमी को देखकर मेरे पैरों तले जमीन निकल गई। मेरा रंग सफ़ेद गया था। मैं पसीने से भीगने लगी। वो आदमी और मेरा पति था, लेकिन मेरे पति ने तो कहा था कि वो 3 दिनों के लिए कहीं बाहर जा रही है। फिर यह क्या कर रही है? आखिर ये इतनी बड़ी हवेली है किसकी? अभी मैं ये सब सोच ही रही थी कि तभी पीछे से किसी ने इतना जोरदार मेरे सर पे मारा कि मैं बेहोश हो गई। जब मेरी आँख खुली तो मैं एक कमरे के अंदर बेड पर लेटी हुई थी। वहाँ एक औरत बैठी हुई थी। उसे देखकर मेरे चेहरे की हवाइयाँ उड़ गई। ये कैसे हो सकता था? मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा था। वो औरत मेरे पति की पहली पत्नी रीमा थी, जिसे मेरे पति ने मरा हुआ बताया था, लेकिन ये तो जिंदा था। मुझे होश में आता देखकर बोली, तुम मुझे मेरा बच्चा दोगी ना? बार बार वो यही सब दोहरा रही थी। मुझे तो बहुत बड़ा शौक लगा था। ये सब देखकर मैंने रीमा की बातों का कोई जवाब नहीं दिया। वो पागलों की तरह सिर्फ यही बोले जा रही थी कि मुझे मेरा बच्चा दोगी ना। तभी कमरे के अंदर मेरे पति आ गए। उन्हें देखकर रीना मेरे पति से कहने लगी, देखो ना जसपाल, ये मेरा बच्चा मुझे नहीं देगी, इसे बोलो ना मेरा बच्चा मुझे वापस दे दे। मेरे पति रीमा को चुप कराया और बोले, तुम्हें तुम्हारा बच्चा जरूर मिलेगा। मुझे उन दोनों की बातें समझ में नहीं आ रही थी कि उनका बच्चा मेरे पास कैसे है। रीमा को मेरे पति ने कमरे से बाहर भेज दिया और मुझसे बहुत ही गुस्से में कहा कि तुम्हें रीमा के बच्चे को वापस देना होगा। ये कहकर वो कमरे से बाहर चला गया। उस कमरे में मुझे बंद करके रखा जाता था। मैं कहीं बाहर भी नहीं जा सकती थी। 1 महीने हो गए थे मुझे वहाँ रहते हुए। नौकरानी खाना लेकर आई तो मैंने खाने से मना कर दिया था। तभी रीना बहुत गुस्से में कमरे के अंदर आई और बोली, ये कौन सा नया नाटक है? तुम खाना क्यों नहीं खा रही हो? मैंने डरते हुए कहा कि मेरी तबीयत
कुछ ठीक नहीं लग रही थी, इसलिए खाने से मना कर दिया। रीमा ने खाने का प्लेट मेरे हाथों में पकड़ा दिया और मैंने जैसे ही एक निवाला उठाया, मुझे उल्टी आने लगी। मैं दौड़ती हुई बाथरूम में भागी। मैं बाथरूम से बाहर आई तो रीमा बहुत खुश थी और बोल रही थी, मैं माँ बनने वाली हूँ। उसको इतना खुश मैंने कभी नहीं देखा था। तभी मैं बेहोश होकर बेड पर गिर पड़ी। मेरी आँख खुली तो सामने डॉक्टर खड़ी थी और वो रीमा से कह रही थी कि मैं माँ बनने वाली, लेकिन बहुत ज़्यादा कमज़ोर हूँ, इसलिए खाने पीने पर मुझे ध्यान देना होगा। रीमा ने कहा, आप फिक्र ना करें डॉक्टर, मैं बहुत अच्छे से इसका ख्याल रखूँगी। लेकिन डॉक्टर, ये बात बाहर नहीं जानी चाहिए कि रीमा ने डॉक्टर को कुछ पैसे देकर उसका मुंह बंद करवा दिया था। मैं अपनी बेबसी पर रो रही थी। मुझे सब कुछ समझ आ गया था कि मेरे पति ने मुझसे शादी सिर्फ बच्चे के लिए किया था, क्योंकि उनकी पहली पत्नी से एक बेटा था जिसके एक एक्सीडेंट में मौत हो चुकी थी। रीमा किसी कारण से अब दोबारा माँ नहीं बन सकती थी, इसलिए मेरे पति ने मुझे सिर्फ बच्चे के लिए शादी किया था। जब उन दोनों को पता चला कि मैं माँ बनने वाली हूँ तो उन्होंने मुझे जंजीर में बांध दिया था ताकि मैं कहीं भाग न जाऊँ। मेरे पति ने सारे गांव में ये खबर फैला दिया कि रीना फिर से माँ बनने वाली है, क्योंकि गांव में किसी को खबर नहीं थी कि मेरे पति ने मुझसे दूसरी शादी की है। मैं कमरे में बैठी अपनी माँ को याद करके बहुत रोती थी। जब से मैं माँ बनने वाली थी तब से मेरा पति हर सोमवार को गांव वाले को खाना खिलाता था। ऐसे ही 8 महीने गुजर गए। रीमा नकली पेट लगाकर गांव वालों को खाना खिलाती थी। कोई हवेली में आता भी था तो उसके सने नकली पेट लगाकर जाती थी। किसी को इस बात की खबर नहीं थी कि रीमा पेट से नहीं थी। तभी मेरे पेट में दर्द शुरू होने लगा। मेरे पति ने मुझे गांव से दूर एक अस्पताल में लेकर गए। वहाँ मैंने एक बच्चे को जन्म दिया। उसके बाद मैं बेहोश हो गई। जब मेरी आँख खुली तो मैं एक सुनसान रास्ते पे पड़ी हुई थी। मैं चीखने चिल्लाने लगी, लेकिन कोई मेरी आवाज़ सुनने वाला नहीं था। तभी उस हवेली की नौकरानी मेरे पास आई और बोली, मुझे माफ़ कर दो, मैं तुम्हारे साथ जुल्म होते देखती रही, लेकिन मैं तुम्हारे लिए कुछ कर भी नहीं सकती। मैं बहुत गरीब हूँ और आजकल तो पैसे से कुछ भी खरीदा जा सकता है। मैं चाहकर भी कुछ नहीं कर सकती। मैंने उससे कहा, तुम सिर्फ पुलिस को ये बता दो कि तुमने ये सब देखा है, कि मेरे साथ क्या हुआ है। मेरा बच्चा मुझे उन लोगों से दिला दो। मैं पुलिस के साथ हवेली पहुंच गई। वहाँ तो पार्टी चल रही थी जैसे बच्चा रीमा का ही हो। पुलिस ने मेरे पति से पूछा, ये बच्चा किसका है? तो रीमा ने कहा, ये बच्चा मेरा है। सबको मालूम है कि ये बच्चा मेरा है। नौकरानी सबके सामने सब कुछ बता दिया था। अब मेरा बच्चा मेरे पास था और उन दोनों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था। मैं अपने बच्चे को लेकर अपनी माँ के पास आ गई। मैंने अपनी माँ को सब कुछ बता दिया कि वहाँ मेरे साथ क्या क्या हुआ था। तो दोस्तों, सिर्फ पैसों को देखकर कभी अपनी बेटी की शादी ना करें। जब भी अपनी बेटी की शादी करें, अच्छे से जांच परख कर करें। पैसा कम हो तो भी आपकी बेटी खुश रह सकती है, सिर्फ पति अच्छा होना चाहिए। तो दोस्तों, आपको मेरी कहानी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक ज़रूर करना और सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद दोस्तों।